तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। तो आज आपको दिखाएंगे ई रिक्शा का जो टायर है वो किस तरह चेंज होता है और कैसे चेंज करें, इसके बारे में आपको दिखाएंगे पूरा। और वीडियो लास्ट तक बने रहिए, आपको पूरा जानकारी मिलेगा। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए, जैसे लेटेस्ट वीडियो आपको आता रहेगा। तो देखिए, फुल वॉच कीजिए। ये जो टायर है इसको कैसे रिप्लेस करें, वो चेंज करें, तो वीडियो पूरा देखिए। तो गाइस, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।